संबलपुर जिला अबकारी विभाग को मिली बड़ सफलता। अबकारी विभाग द्वारा एक मिनी ट्रक सह 2400 बोतल बेआईन कप सिरप जबत होईछि। एथिसह 4 जण अभियुक्तों को पुलिस गिरफ्त करी कोर्ट चालाण करिछि। सूचना अनुसार अबकारी विभाग पक्षरु पेट्रोलिंग समय कोलकातार एक मिनी ट्रक रे बेआईन कप सिरप संबलपुर पटकू चोरा चालाण हेउथिला। एने विशेष सूत्ररू खबर पाई अबकारी विभाग जिलार पड़िया बाहाल निकटरू पीछा करी चौधरी छकरे मिनी ट्रक को काबू करथिला। ए घटना रे मुख्य अभियुक्त मनोज पृष्टिंग सह तांका जने सहयोगी और मिनी ट्रक रो हेल्पर सह ड्राइवर मिसी मोट 4 जन को गिरफ्त करी कोर्ट चालाण करा जायछि। अबकारी विभाग पक्षरु जबत कप सिरप सह मिनी ट्रक रो आनुमानिक मूल्य 17 लाख टंका बोली संबलपुर जिला अबकारी उप अधीक्षक सूचना दैछंती। एक्चुअली काली जो आम पेट्रोलिंग करूँ सदर थाना आम सदर एक्साइज स्टेशन रू तो से टाइम रे कौन गोटे इनफर्मेशन आसला विश्वस्त सूत्रु कि गोटे ट्रक रे कप सिरप आसूची। तो आम से ट्रक रो नंबरटा आम पाखे थिला तो आम तार पड़िया बहाल पाखर आम तार पीछा करी आसलु आसी सिंदूरपंख चौधरी छक आम कैप्चर कलु जोटी से ड्राइवर आउ ता हेल्पर सह आउ 2 जण व्यक्ति आसी नवापाई से तो से 2 जण व्यक्ति ना हूँ जन ना हूँ मनोज कुमार प्रुसेट आउ जन ना हूँ आमर जितू साहू। ये 2 जण आसी बाइक रे से सब को पैक करके अखा जरी बस्तार पैक करके अलग गाड़ी नवापाई तो से टाइम रे आम से कैप्चर करूँ। तो ऑल टोटाल आम देखी से ट्रकटा को आम से ट्रकटा थी आमर जार रजिस्ट्रेशन नंबर था MH40 CT 0946 सेटा आमर कालकाटारू आसीथिला। कालकाटारू ये संबलपुर से डेलीवर करके आउ तार अन्य कुआडे जाइथांदा सीता बाटर बाकी सेटा आम करूँ। तो आम से जो ट्रक को चेक कलु भितर आमको मिलता 20 पेटी पाखापाखि कप सिरप मिलता जोटार कि नियर गोटे कप सिरप रुहे 100 ml रो। तो टोटाल देखा बोले 2400 ये थिला तो 240 लीटर खंडे कप सिरप आम ये करूँ सीज करूँ। तो से मिनी ट्रक रो ये करथिलु ता सहित गोटे बाइक गोटे भी आम बजाज प्लाटिना बाइक को भी गोटे सीज करूँ। अनुमानिक मूल्य केते हबो नियर अराउंड 2400 × 3 गोटे गोटे सामान 300 टका बिकती ये 250 300 टका हिसाब से टोटाल 4 जन अच्छा जड़े अच्छे आमर ये लड़ुखाई पाखर जड़े जी मेन एक्यूज जी सब ऑर्डर करथिला आउ जड़े अच्छे तार जड़े साथी से गोशाला पाखर जितू साहू आउ 2 जण जड़े ड्राइवर गुरमिल सिंह आउ जन ना हूँ बेजिंदर सिंह। तो सी अच्छा हेल्पर ड्राइवर हेल्पर जी आनी सी हूँ मनोज कुमार प्रुसेट जी मगई हाँ गिरफ्त कराई नहीं मालटा आसला कालकाटारू से मैंने आनी सब ये ब्रोनकप येटा सिरपटा आउ से आणिकी चारियाडे कुचिया मानू देकी बिक्री करथांदे। संबलपुर नवीन दास को रिपोर्ट खबर ओडिशा।